हेलो फ्रेंड्स। तो आज जो अपना 855 ट्रैक्टर है आपने देखा होगी इसकी वीडियो भी। तो इसमें एक प्रॉब्लम आ गई। प्रॉब्लम क्या है, ये ना स्पीड तो इसमें होता है लेकिन इसमें पावर की कमी है। तो इसको थोड़ी पावर बढ़ाएंगे। तो इसका गियर बॉक्स भी आप चेक करो। तो इसकी थोड़ी पावर बढ़ाने के लिए इसके अंदर और गियर डालने पड़ेंगे। अभी इसमें 4 गियर है मेन, तो इसमें एक गियर और डालेंगे। तो फ्रेंड्स देखो, इसके 4 गियर होते हैं। 4 गियर स्पीड के हैं। अब ये गियर है, ये सबसे आगे लगता है। इसमें मोटर जो यहाँ लगी ना, फिर ये मोटर यहाँ लगेगी इस गियर में। पावर इससे भी बढ़ जाती है। और एक गियर ये है, ये छोटा गियर है, ये इससे छोटा गियर है और ये बड़े वाला गियर है। तो ये गियर लगाएंगे यहाँ, इस गियर को फिट करेंगे। इससे पावर भी बढ़ेगी और स्पीड भी, दोनों चीज़। तो सबसे पहले इसको कट करते हैं मोटर को और ये जो पहला गियर है ना, इन दोनों चीज़ों को निकालते हैं। एम सील को तोड़ के इसे कट करके निकालते हैं, उसके बाद मिलते हैं। ये गियर निकाल लिया और ये मोटर है जो इसकी, ये मोटर निकाल ली। अब इसके आगे गियर देखते हैं कौन सा गियर लगाएं। तो देखते हैं क्या लगाते हैं। इन गियरों को भी निकालेंगे, दोनों को, इसको भी और इसको भी। दोनों गियर को भी निकाल के शुरू से ही बनाना शुरू करेंगे इसका गियर बॉक्स दोबारा। यहाँ ना यहाँ छोटा डाल देंगे गियर है जो, ये छोटे वाला गियर है ना जो, ये डाल देंगे सबसे लास्ट में। उसके बाद फिर बड़ा, फिर बड़ा, फिर ऐसे डालेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, गियर बॉक्स बना दिया। सबसे पहले ही छोटे वाला, फिर बड़े वाला, फिर इससे बड़े वाला, फिर एक छोटे वाला, और फिर इसका ये जो एरिया है जिस पे चलता है ये छोटा, ये बड़ा। उसके बाद फिर ये, उसके बाद फिर मोटर। ऐसे गियर सेट किया है। तो भी आप देखो कैसी लुक आ रही ट्रैक्टर की। और यहाँ से थोड़ा कट कर देंगे। अब सबसे पहले एम सी लगा के इनको सेट करते हैं। देखो अब बाकी अगले टायर के भी नहीं अड़ेगा, ये आराम से जाएगा। हाँ, बड़े टायर इनकी जगह अगर बड़े टायर लगाएंगे तो फिर कुछ दिक्कत कर सकता है, फिर इसको थोड़ा आगे करना पड़ सकता है। लेकिन अगर यही टायर रखने ना तो सही है। देखो, तो इन पे एम सी लगाते हैं, उसके बाद मिलते हैं। तो इन गियरों को सेट करते हैं, एम सी लगा देते हैं इनका, उसके बाद बात करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका गियर बॉक्स तैयार कर दिया है। कैसे कैसे लगाया है। सबसे पहले ये बिल्कुल छोटे वाला गियर, फिर एक बड़े वाला गियर। फिर बड़े वाला गियर सिंगल था तो एक ये अलग से गियर पड़ा था ख़राब, उस गियर का काट के ये लगाया है। उसके बाद फिर ये बड़ा वाला गियर लगाया। एक जो इसका जो पहले वाला गियर था ना वो निकाल दिया। वो गियर एक निकाल के इसकी जगह पे 2 गियर लगा दिए कि ये एक ही छोटे वाला, एक ही बड़े वाला। ये पहले जैसे हैं, ये भी पहले जैसे हैं, बस ये गियर निकाला है इसका और इसकी जगह ये 2 गियर लगा दिए। अभी इसकी पावर तो टेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि एमसी लगी हुई है। बाकी अगली वीडियो में इसकी पावर भी टेस्ट करके दिखाएंगे। और बाकी तो सब सही है। एक देखो, ये टायर भी अच्छे से लग रहे, थोड़ा ऊपर कर दिया ये ज़मीन से तो टच नहीं होता। टायर लगने के बाद भी बहुत ऊंचा रहता है। तो अभी यहाँ एम सील लगानी रह रही है, लेकिन इसके अंदर सिक्का लगेगा जेल पेन का। और फिर ये एम सील बना रहे हैं, एम सील लगा के ये तैयार हो जाएगा। इसका ये गियर निकालना है। ये गियर निकाल के इसकी जगह पर 2 गियर डाल दिए। स्पीड में तो थोड़ा फ़र्क मिल सकता है, थोड़ी स्पीड कम हो जाएगी लेकिन पावर ज़्यादा हो जाएगी। फिर इसके जो टायर थे जो घिसे हुए वो भी निकाल दिए, उसकी जगह पर भी नए टायर लगाएंगे। ये सुना था, इससे पहले उस ट्रैक्टर के टायर हैं, क्योंकि वो 4x4 कर दिया तो उसके टायर निकाल दिए। ये बिल्कुल नए टायर हैं। जो इसके टायर थे वो बिल्कुल घिस चुके हैं। बाकी अगले टायर को देख के भी अंदाज़ा लगा सकते हो कितना चला रखा है ट्रैक्टर। और ये बिल्कुल नए टायर हैं, आप चेक कर सकते हो। तो वो भी एम सी लगा दें और उसके बाद सेट कर देते हैं ट्रैक्टर को। बाकी इसका जो काम है वो कल करेंगे।
आज बस ये एमसी लगाएंगे, बाकी कल इसकी टेस्ट करेंगे किसी दूसरे ट्रैक्टर के साथ, इसका टोचन भी करके देखेंगे और मिट्टी के अंदर भी एरो खिंचवा के देखेंगे कैसा चलता है। तो फ्रेंड्स देखो एमसी लगा दी, सेट कर दिया बिल्कुल। अब इसको सूखने के लिए रख देते हैं, बाकी इसकी वीडियो जो कल बनाएंगे, इसकी कैसे पावर लगाता है कैसा क्या है। आज बस इतना ही।